4 साल, ये तो उस्ताद हो गया है छोटू का। छोटू उस्ताद, कितना टाइम लग जाएगा? 2 मिनट। चलो जी। हाँ मैं जी सुल्तान खो में हमारी गाड़ी जो है वो बेचारी कभी कभार हिट हो ही जाती है। जुगाड़ सिस्टम। तो कल जी हमारी गाड़ी हिट हुई, एक वीगो ने पीछे से हमें हिट किया और ये लाइट टूट गई और एक शीशा भी टूट गया। तो 22,000 की मुझे बताई गई थी लाइट, और हमने इसका अभी सिर्फ कवर चेंज कर रहे हैं जो कि होगा 4,000 में। थोड़ा सा डेंट आया है और ये लाइट टूटी है, सॉरी शीशा। उस्ताद अभी डेंट चेक कर रहे हैं। आज का हमारा दिन गया इस चक्कर में। कवर दिखा बेटा। ओके, ये कितने का है कवर? 4,000 फिटिंग करके। 4,000 फिटिंग करके। नाम क्या है आपका? यासिर। और शॉप का क्या नाम है? आसिफ ऑटोस। ठीक हो गया। चलो अब हम आपको दिखाएंगे कि कवर सिर्फ कैसे चेंज होता है। अच्छा, ये सारा माल तैयार है? तैयार करने वाला है सब। अच्छा, ये सब तैयार होने वाला है? ये तैयार हुए पड़े हैं। ये तैयार हुए पड़े हैं। ये भी तैयार करने इस तरह हो जाएंगे। ओके, नए हो जाएंगे। हाँ, इस तरह नए हो जाएंगे। गुड यार। और ये है उस्ताद। ये शीशे है पड़े नए। अच्छा, इसको लेटर मिलने वाला है, वो लेटर नहीं मिली। ओके। अभी उस्ताद आने वाला है, कोई खोलेगा। अच्छा, तो हमारे लिए तो ये भी उस्ताद है ना यार। ये पीस भी जरा अंदर वाला जो है ना बेटा, हाँ? लाइट भी फ्यूज है, वो भी चेंज करिए। ये
कितने अर्से से कर रहे हैं भाई ये काम? 7 साल। तो आपको मैं एक आइडिया देता हूँ यार, अपने चैनल बनाएं यूट्यूब पे और टिकटॉक पे। रोजाना का काम है आपका वीडियो, वैसे कोई एक छोटू को कैमरा पकड़ाएं, मोबाइल बहुत है छोटू आपके पास, और इतना पैसा आप बना सकते हैं कि अपना शोरूम खोल लेंगे 2 साल में। ये भी मैं बना रहा हूँ वीडियो, मैं आपको भेजूंगा, फिर आप इसको देखें, लोग कितना देखते हैं। साफ दिख रहा है, अच्छा हुआ। ये बल्ब भी चेंज होना है, फ्यूज होगा इंडिकेटर वाला। फिर आगे शेयर करना दोस्तों के साथ, तो आप लोगों की मशहूरी हो थोड़ी। और वीडियो उस पर सोचे भाई, चैनल पे बनाएं अपना। सिलिकॉन से नहीं करेगा? किधर से हो? सराइकी बोल रहे हो आप? हैं? मुल्तान? मुल्तान में किधर? शिजाबाद तो थोड़ा साइड पे है यार, बस शुरू में आता है ना, शिजाबाद पहले आता है। हाँ, 5 साल रहा हूँ। अच्छा, 5 साल रहा हूँ मैं मुल्तान। मुल्तान में रमादा होटल है ना, उसके पास घर था मेरा, नवा शहर के पास। 24 5 तो अभी आएगा नहीं यार, 5 आएगा जून जुलाई में। और मेरा ख्याल 5-1 लाख का, तो ऐसा ही आएगा। ये है 3.25-4 लाख का। ये भी किसी आप जैसे दोस्त ने तोहफा दिया। अब रील लोग लाइट रिपेयर कर रहा होता है, नई लाइट 22,000 की 20,000 की डलवा देता है। बढ़िया नहीं रहेगा। उसी के तो पैसे हैं। इंडिकेटर वाला बल्ब भी चेंज करना बेटा। ये तो ऐसे ही कर दे यार, इसका क्या इसका भी लेगा। और यार बोनस में कर दे, लाइट करा दिया ना तेरे से।
And it's perfectly fine, repaired. अब जो है शीशे लगने का टाइम है जी। कोटी कौन सा आ गया अपनी पैसे खोले ठीक है मैं अच्छी बहुत हमारा पार्टी भी नहीं